अपुन लोअर बर्थ है रे। ऊपर वाला मुझे फुटपाथ समझता है क्या? सीट हूँ भिदू, सीढ़ी नहीं। अपुन मिडिल बर्थ, खुलता हूँ तो जिम्नास्टिक्स, सोने का मजा, उठने की साजा। अपुन अपर बर्थ, ऊपर फुल पीस, पर रात को नीचे उतरना माउथ का स्टंट शो रे। अपुन साइड लोअर, व्यू एक नंबर, पर हर बंदा कोहनी मार के जाता है। सीट हूँ, पंचिंग बैग नहीं। ओए भिडू, अपनू बर्थ गैंग का वीडियो कैसा लगा रे? अच्छा लगा ना? तो ऑब्जेक्ट बोलूथा को सब्सक्राइब कर रे। नेक्स्ट स्टेशन पे मिलते हैं भिडू।